Good morning, everyone. This is Anamika Shukul, and welcome to Class with Anamika. And today we are going to discuss a new chapter with you all. And before discussing, I hope that you have seen other videos as well. And if you haven't, please go and check them out as well. So now let's begin with our today's video. So, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट, ओके, ये हमारे टर्म वन का सिलेबस में है, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट. नाउ लेट्स लुक एट दिस कोट फर्स्ट एंड देन वी विल अंडरस्टैंड कि कैसे प्लानिंग एंड डेवलपमेंट हैपेंड इन आवर इंडिया आफ्टर द इंडिपेंडेंस. अर्बन डेवलपमेंट इन इंडिया विल बी द बिगेस्ट सनराइज इंडस्ट्री दैट एनी कंट्री हैज सीन इन एनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड. नाउ दिस वॉज सेड बाय द फेमस कुशल पाल सिंह, who is the CEO of DLF Industries and DLF Real Estate. Now, let's start. The idea of development is always related to the idea of how Western countries have been doing the things. Okay, ये बहुत ही basic concept है कि जब भी हम development की बात सोचते हैं या modernization की बात सोचते हैं तो हमें हमेशा Western countries जैसे कि USA हैं, स्पेशली अमेरिका से हम बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस्ड हैं और उनकी मॉडर्नाइजेशन और उनके डेवलपमेंट को ही दिमाग में रख के हम ये सोचते हैं कि हमारा डेवलपमेंट ऐसा होना चाहिए या मॉडर्नाइजेशन एक कंट्री की ऐसी होनी चाहिए. द सो कॉल्ड डेवलपिंग कंट्रीज ऑलवेज लुक्ड फॉरवर्ड टू अडॉप्टिंग मॉडल्स फ्रॉम द वेस्टर्न कंट्रीज इररिस्पेक्टिव ऑफ कंसिडरिंग हाउ कंडीशंस आर इन द कंट्री इन विच द मॉडल इज अबाउट टू बी अडॉप्टेड. ओके, सो बिना सोचे समझे कि हमारी कंट्री में कैसे हालात हैं, कैसे लोग हैं, हमारा कल्चर कैसा है, वी ऑलवेज टेंड टू फॉलो वॉट एवर यूएसए इज डूइंग और वॉट एवर द डेवलप्ड कंट्रीज आर डूइंग. सो द डेवलपिंग कंट्रीज आर द आफ्टर एशियन कंट्रीज जिन्होंने आफ्टर कलोनियलिज्म अपना डेवलपमेंट शुरू किया है एंड द डेवलप्ड कंट्रीज आर दोज कंट्रीज लाइक यूएसए, यूरोप, ब्रिटेन एटसेट्रा. The Western idea of development is always very favorable to look forward to when it comes to making a country more and more developed and modernized. Thus, after independence, India had two choices in front of them. After independence, India knew for sure that the country needs development as well as planning. Okay, so अभी इंडिया के पास दो options थे. The first option is the liberal capitalist model, as is followed in USA and Europe, and the socialist model as it was followed in the USSR. So ye do models the, ye do choices thi India ke paas jisse usko choose karna tha ya adopt karna tha ya inspire hona tha and apni country mein planning and development karna tha. Right from the beginning it was clear that India was not going to walk on the same defined laws and policies made by the colonial government. Jab hamara constitution bana, jab constitution makers the, sabne yahi decide kiya tha ki hum apne laws, apni policies khud banayenge aur hum khud ek India ko ek modern country banayenge aur acha development karenge. So that is why it was very clear ki hum kisi bhi aisi policy jo colonial government ne hame di ho, hum usko waise ka waisa hi nahi rakhenge. Ha, thode bahut changes ho sakte hain but hum न्यू पॉलिसीज को ज्यादा अडॉप्ट करेंगे. द टास्क ऑफ पॉवर्टी एलिवेशन एंड सोशियो इकोनॉमिक रीडिस्ट्रीब्यूशन वॉज बींग सीन प्राइमरली एज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट. ओके, डेवलपमेंट वॉज अबाउट बिकमिंग मोर मॉडर्न एंड मॉडर्न वॉज अबाउट बिकमिंग मोर लाइक द इंडस्ट्रियलाइज कंट्रीज ऑफ द वेस्ट. मॉडर्नाइजेशन वॉज ऑल्सो एसोसिएटेड विद द आइडियाज ऑफ ग्रोथ, मटीरियल प्रोग्रेस, साइंटिफिक रैशनैलिटी. This kind of idea of development allowed everyone to talk about different countries as developed, developing and underdeveloped countries. अब देखो आप लोगों के सामने ये फोटो है which is जवाहरलाल नेहरू the then prime minister addressing the staff of planning commission. Okay, the planning commission was set up in March 1950. Dates हमेशा याद रखना, dates याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, डेट्स पे अक्सर क्वेश्चंस आ जाते हैं. द प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया ऑप्टेड फॉर 5-year प्लान्स. द आइडिया इज वेरी सिंपल. द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रिपेयर्स अ डॉक्यूमेंट दैट हैज अ प्लान फॉर ऑल इट्स इनकम एंड एक्सपेंडिचर फॉर द
नेक्स्ट 5 ईयर्स. तो FYP क्या है? FYP इज अ 5 ईयर प्लान जहां पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रिपेयर करती है डॉक्यूमेंट्स को एज अ प्लान फॉर इट्स इनकम एंड एक्सपेंडिचर फॉर द नेक्स्ट 5 ईयर्स. तो नेक्स्ट 5 जो साल होंगे उसका ऑलरेडी एक प्लान तैयार कर लेती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, उसे हम 5 ईयर प्लान कहते हैं. ये सेटअप हुआ था बाय प्लानिंग कमीशन इन मार्च 1950. अब इसका थोड़ा सा हिस्ट्री देख लेते हैं कि कहाँ से आया ये आइडिया ऑफ प्लानिंग कमीशन. द आइडिया ऑफ प्लानिंग कमीशन केम फ्रॉम द बॉम्बे प्लान. नाउ व्हाट वाज द बॉम्बे प्लान? अ सेक्शन ऑफ बिग इंडस्ट्रियलिस्ट्स गॉट टुगेदर इन 1944 एंड ड्राफ्टेड अ जॉइंट प्रपोजल फॉर सेटिंग अप अ प्लान्ड इकोनॉमी इन द कंट्री. इट वॉज कॉल्ड द बॉम्बे प्लान. इसी बॉम्बे प्लान ने प्लानिंग कमीशन को इंस्पायर किया एंड वॉट वी टूडे नो एज नीति आयोग वॉज अर्लियर प्लानिंग कमीशन एंड प्लानिंग कमीशन केम फ्रॉम द बॉम्बे प्लान. द प्लानिंग कमीशन केम इन टू बींग एंड द प्राइम मिनिस्टर वॉज इट्स चेयरपर्सन. ठीक है. इट बिकेम द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल एंड सेंट्रल मशीनरी फॉर डिसाइडिंग वॉट पाथ एंड स्ट्रेटेजी इंडिया वुड अडॉप्ट फॉर इट्स डेवलपमेंट. ये एक सेंट्रल मशीनरी था फॉर डिसाइडिंग द प्लान्स अहेड फॉर नेक्स्ट 5 ईयर्स. यही लोग डिसाइड करने वाले थे इन द प्लानिंग कमीशन में. जितने भी मेंबर्स थे इंक्लूडिंग द चेयरपर्सन हु वाज द प्राइम मिनिस्टर, यही लोग डिसाइड करने वाले थे क्या स्ट्रेटेजी होगी, क्या पाथ फॉलो होगा, क्या मॉडल्स अडॉप्ट होंगे सो दैट इंडिया कुड गेन अ न्यू फॉर्म ऑफ डेवलपमेंट एंड अ न्यू फॉर्म ऑफ मॉडर्नाइजेशन. द FYP वर इंस्पायर्ड बाय USSR. The idea is very simple. The government of India prepares a document that has a plan for all its income and expenditure for the next 5 years. I hope aap logo concept clear ho gaya hoga ki basically 5 year plan kya hota hai. Now, jo budget decide hota tha, toh the budget was divided into 2 parts. The first part is the non-plan budget and the second plan is the plan budget. Ab non-plan budget mein spent on routine items on a yearly basis. एंड प्लान बजट क्या होता था? प्लान बजट होता था जो हम नेक्स्ट 5 ईयर बेसिस पर प्रायोरिटीज हम तैयार करते थे कि ये हम प्लान करके चल रहे हैं कि हमें ये काम 5 सालों में करना है, तो हम वो प्लान बजट में लेके चलते हैं. एंड नॉन प्लान बजट में क्या होता है? डेली रूटीन में ईयरली बेसिस पे जो भी आपको एक गवर्नमेंट को कंट्री रन करने के लिए चाहिए होता है, फॉर इट्स मिलिट्री एक्सपेंस, फॉर फूड, फॉर एवरीथिंग, वो नॉन प्लान बजट में लेके चलते हैं. अच्छा, अब हम डिस्कस करते हैं 5 ईयर प्लान्स को, थोड़ा सा क्विकली रिवाइज कर लेंगे ताकि पॉइंट वाइज आप लोगों को ऑन फिंगर टिप्स याद रहे एंड यू कैन रिकॉल इट व्हेनेवर यू नीड इट. सो द फर्स्ट 5 ईयर प्लान का डेट देख लो, 1951 से 1956. केएन राज वाज अ यंग इकोनॉमिस्ट एंड ही वाज इन्वॉल्वड इन द ड्राफ्टिंग प्लान. आर्ग्यूड दैट इंडिया शुड हेस्टन, हाउएवर ही आर्ग्यूड मतलब उन्होंने ये अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू रखा दैट हेस्टन स्लोली for the first 2 decades as a fast rate of development might endanger democracy. ये उनका एक quote है, MCQ में ये भी पूछ सकते हैं कि who said to hasten slowly. ठीक है, so you should know कि KN Raj, he was a young economist. या ये भी पूछ सकते हैं कि name the young economist who quoted hasten slowly for the 5 year plans. So the answer is KN Raj. The first 5 year plan addressed mainly the agrarian sector including investment in dams and irrigation. इसका एक example है भाखड़ा नंगल डैम, सबसे बड़ा example है जो हमने invest किया था. First 5 year plan का यही aim था कि agrarian sector को हमें better करना है. It focused on land reforms as the key to country's development. Basic aim of the planners was to raise the level of national income. Second 5 year plan पर discuss करते हैं. Second 5 year plan stressed on heavy industries. So फर्स्ट 5 ईयर प्लान में हम अग्रेरियन सेक्टर को इम्पोर्टेंस दे रहे थे, सेकेंड 5 ईयर प्लान में हम हेवी इंडस्ट्रीज को इम्पोर्टेंस देने लगे. इट वॉज ड्राफ्टेड बाय अ टीम ऑफ इकोनॉमिस्ट प्लानर्स अंडर द लीडरशिप ऑफ PC महलानोबिस. नाउ इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देख लो. सोशलिस्ट पैटर्न ऑफ सोसाइटी वॉज इट्स गोल. ठीक है, एज सेविंग्स एंड इन्वेस्टमेंट्स वर ग्रोइंग इन दिस पीरियड, अ बल्क ऑफ दीज इंडस्ट्रीज लाइक इलेक्ट्रिसिटी, रेलवेज, steel, machinery and communication could be developed in the public sector. Indeed, such a push for industrialization marked a turning point in India's development. As soon as hamara jo dhyan tha shift hua towards the heavy industries and things like railways, steel, machineries, hamare India ne tarakki karna shuru kar diya, develop hona shuru kar diya. Right, it gave a push for the industrialization. However, ऐसा नहीं है कि ये प्लान बिल्कुल परफेक्ट था.
इश्यूज विद द प्लान वर कि टेक्नोलॉजी हमारी इंडिया में काफी बैकवर्ड थी एंड वी नीडेड टू स्पेंड मच अमाउंट ऑफ मनी टू बाय टेक्नोलॉजी फ्रॉम द ग्लोबल मार्केट. सेकेंड डिफिकल्टी क्या आई कि balancing agriculture and industry. Now this became a task for the government of India to balance agriculture as well as industry. Ek ko stress do to dusra neglect ho raha hai, dusre ko stress do to first wala neglect ho raha hai. थर्ड प्लान बहुत ही कम सा आपके सिलेबस में डिस्कस किया है तो हम भी उसको पॉइंट वाइज ही करेंगे. थर्ड प्लान वॉज नॉट वेरी डिफरेंट फ्रॉम सेकेंड वन. फर्स्ट ऑफ ऑल इट गेन्ड अ लॉट ऑफ क्रिटिसिज्म इन टर्म्स ऑफ अर्बन बायस. इंडस्ट्री वॉज प्रायोरिटाइज्ड ओवर एग्रीकल्चर. नाउ व्हाट डज अर्बन बायस मीन? अर्बन बायस क्या होता है? किसी एक पक्ष के प्रति फेवर करना, ठीक है. एंड अर्बन क्या होता है? मॉडर्न, समझ लो. अर्बन इज मॉडर्न. So urban bias meant ki we were very much influenced by how USA or Europe did their things and we were urban biased. Now agriculture versus industry, yahi jo issue aa raha tha bar bar balancing act ka, usko aur acche se discuss kar lete hain. Second plan mein there was a lack in agrarian strategy for development, theek hai. Why? Because the emphasis was on industry caused agriculture and rural India had to suffer. Gandhian economist J.C. Kumarappa proposed an alternative blueprint that put greater emphasis on rural industrialization. अब ये देखो यहाँ पे J.C. Kumarappa, who was a Gandhian economist, उन्होंने बहुत अच्छा एक अल्टरनेटिव दिया कि इंडस्ट्रियलाइजेशन भी हो जाए लेकिन रूरल इंडस्ट्रियलाइजेशन हो, कि हमारे प्रॉपर रूरल एरियाज में क्या डेवलपमेंट करने की जरूरत है, दैट इज रूरल इंडस्ट्रियलाइजेशन. इट वॉज पॉइंटेड आउट दैट द अर्बन सेक्टर वॉज प्रॉस्पेरिंग on the hands of poor farmers and the agrarian sector. Obviously, जो हमारा urban sector था वो flourish कर रहा था, whereas जो हमारा rural sector था वो और दिन प्रतिदिन poverty में जा रहा था. Many thought that it was impossible to break the cycle of poverty. Exactly the same which I said earlier, कि cycle of poverty एक चालू हो गई थी जिसको stop करना मुश्किल हो रहा था for government of India. Now, public versus private sector. India adopted the model of mixed economy. मॉडल ऑफ मिक्स्ड इकोनॉमी क्या है? जहां पे हमने सोशलिस्ट से भी थोड़ा सा लिया और हमने कैपिटलिस्ट से भी थोड़ा सा लिया और दोनों को मिक्स कर दिया और अपने फेवर में चीजें कर ली, अपने हिसाब से कर ली, तो वो मिक्स्ड इकोनॉमी का एक टर्म बन जाता है. द स्टेट कंट्रोल्ड मोर थिंग्स देन दैट वर नेसेसरी एंड दिस लेड टू इनएफिशिएंसी एंड करप्शन. एग्रीकल्चर, ट्रेड एंड इंडस्ट्री वर लेफ्ट इन प्राइवेट हैंड्स. द स्टेट कंट्रोल्ड की हेवी इंडस्ट्रीज provided by industrial infrastructure, regulated trade and made some crucial interventions in the agriculture. यही होता है जब आप ज्यादा चीजों को control में करने लग जाते हो, अपने हाथों में चीजों को ले लेते हो, तो आपके साथ क्या होता है कि everywhere तो you cannot go, everywhere government of India cannot reach, but they have some people. So inefficiency and corruption दोनों में ही rise देखा गया इस time पे. और जितनी जरूरत नहीं थी उससे ज्यादा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वॉज इंटरफेयरिंग इन थिंग्स एंड मैटर्स विच दे वर नॉट एट ऑल रिक्वायर्ड टू डू सो. लैंड रिफॉर्म्स डिड नॉट टेक प्लेस इफेक्टिवली. सिंस लैंड रिफॉर्म्स इनिशिएट तो हो गए थे बट क्या वो इफेक्टिवली काम कर रहे थे? द आंसर इज नो. पॉलिटिकल पावर रिमेंड इन द हैंड्स ऑफ लैंड ओनिंग क्लासेस एंड बिग इंडस्ट्रियलिस्ट कंटिन्यू टू बेनिफिट एंड थ्राइव व्हाइल पॉवर्टी डिड नॉट रिड्यूस मच. नाउ व्हाट आर लैंड रिफॉर्म्स? मीनिंग changes to be brought about in the agrarian sector for the benefit of the farmers and the country. Abolition of zamindari system. Land reforms ne sabse pehle to abolish kar diya tha zamindari system ko altogether. The zamindari system kya hai? The zamindari system was presented by Lord Cornwallis in 1793 through the Permanent Settlement Act and it was presented in the regions of Bengal, Bihar, Orissa, Varanasi, etc. Otherwise called the permanent settlement system, zamindars were given the rights to gather the lease from the workers and the peasants. So क्या होता था कि जितने भी land owning classes थे, जितने भी zamindars थे, वो अपना land जो है contracts contractual basis पे peasants को दे देते थे या farmers को दे देते थे, जो landless थे उनको काम करवाते थे. And this was a great amount of extortion was happening, exploitation was happening, and it was not at all fair in a democratic country. Now, there were laws to put a check on how much land one can own. However, some elite and rich landowners evade these laws and poor continued to suffer. Food crisis or green revolution? The situation was worst during 1960s. Ab, 1960s ke time pe ek bahut bada issue aa raha tha of food crisis. Severe droughts ho rahe the occurred in many parts of the country. The food production rate barely met with the rate of population and fell from there on. इस फूड क्राइसिस के दौरान
Bihar was most badly hit by food crisis and resulted, which had resulted from a drought occurring in many parts of the country. Now the government had to import wheat and had to accept foreign aid. ठीक है, हमारे पास जब food crisis हो गया, जब देश में खाना ही नहीं बचा किसी को देने के लिए, तो क्या करते हम बाहर से लेकर आए हमारे देश में wheat and US से हमने support लिया. तो USA क्या ने क्या किया, in return उसने हमको push किया to have reforms. Okay, and this made to placing more resources and in the prosperous region. Or फिर आया what we know as green revolution. वो क्या थे, वो reforms थे in the agrarian sector, जो कि USA ने हमें push किया था. और ये सब कुछ नहीं होता अगर food crisis हमारे देश में नहीं होती, right? Now the argument was that those who already had the capacity could help increase production rapidly. अब देखो why. Was it कि जहां पे अच्छा हो रहा है, जो स्टेट अच्छा कर रहा है अग्रेन सेक्टर में, उसी को रिसोर्सेज देंगे इसलिए ताकि उनका प्रोडक्शन रैपिडली इंक्रीज हो और पूरे कंट्री को फिर खाना अच्छे से मिल सके या फूड अच्छे से प्रोवाइड हो सके. Thus the government offered high yielding variety seeds HYV, जिसको हम कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में, fertilizers, pesticides and better irrigation at subsidized prices. The government also gave a guarantee to buy produce of the farmers at a given price. This was the beginning of what we call the green revolution. I hope ki clear ho raha hai, nahi ho raha hai to comment mein pooch lena. I can again talk to you and get in touch with you and explain it to you, jo bhi point clear na ho raha ho. Some regions like Punjab, Haryana, Western Uttar Pradesh became agriculturally prosperous. Obviously, ye already achha kar rahe the, achhe rich states the. Inme humne aur resources lagaye aur high yielding variety seeds dali, to aur achhi fasal ho gayi na. But others remained backward. But isse kya hua ki jo pichhde hue states the, jahan pe already crisis tha ki क्रॉप्स अच्छे नहीं है या अच्छी मशीनरी नहीं है, वो ऑलरेडी बैकवर्ड ही थे एंड दे रिमेन्ड बैकवर्ड फ्रॉम देयर ऑन एज वेल. द ग्रीन रिवॉल्यूशन लेड टू हाई प्रोडक्टिविटी ऑफ क्रॉप्स थ्रू अडैप्टेड मेजर्स व्हिच वर इंक्रीज्ड इन एरिया फार्मिंग, डबल क्रॉपिंग व्हिच इंक्लूड्स प्लांटिंग टू क्रॉप्स रादर देन वन, अडॉप्शन ऑफ HYV सीड्स, highly increased use of inorganic fertilizers and pesticides, improved irrigation facilities and improved farmed implements and crop protection measures. The green revolution had two effects, theek hai. One was that in many parts the stark contest between poor peasantry and the producers who were the landlords, conditions were favorable for the left wing organizations to organize the poor peasants. Dusra पॉइंट क्या था कि द ग्रीन रिवॉल्यूशन आल्सो रिजल्टेड इन द राइज ऑफ व्हाट वी कॉल्ड इज द मिडिल पीजेंट सेक्शन. दीज वर द फार्मर्स मिडिल साइज होल्डिंग्स हु बेनिफिटेड फ्रॉम द चेंजेस एंड सून इमर्ज्ड पॉलिटिकली इन्फ्लुएंशियल इन मेनी पार्ट्स ऑफ द कंट्री. बिटवीन 1950 टू 1980 ये जो ईयर्स हैं, ये जो एक फेज था इंडियन इकोनॉमी का, इट ग्रू एट अ वेरी स्लगिश पर एनम रेट ऑफ 3 to 3.5%, व्हिच वाज वेरी वेरी लो. नाउ ग्रीन रेवोल्यूशन हमने डिस्कस किया, रेवोल्यूशन इन एग्रेरियन सेक्टर. नाउ लेट्स डिस्कस द व्हाइट रेवोल्यूशन. बेस्ड इन आनंद, अ टाउन इन गुजरात, अमूल इज अ डेयरी कोऑपरेटिव मूवमेंट जॉइंड बाय अबाउट 2.5 million मिल्क प्रोड्यूसर्स इन गुजरात. इन 1970 द रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम कॉल्ड द ऑपरेशन फ्लड वॉज स्टार्ट. ऑपरेशन फ्लड ऑर्गेनाइज्ड कोऑपरेटिव्स ऑफ मिल्क प्रोड्यूसर्स इनटू अ नेशन वाइड मिल्क ग्रिड with the purpose of increasing milk production, bringing the producer and the consumer closer by eliminating middlemen and assuring the producers a regular income throughout the year. It also led to the empowerment of poor women. Varghese Kurien was nicknamed the milkman of India, who played a crucial role in the story of Gujarat Cooperative Milk and Marketing Federation Limited that launched Amul right now. Okay, so jo aaj aap Amul ke naam se jante hain, वो एक 1970s में एक रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम कॉल्ड द ऑपरेशन फ्लड से स्टार्ट हुआ था, जहां पे हमने सारे मिल्क प्रोड्यूसर्स को एक साथ लाया, एक मिल्क ग्रिड में डाला एंड वी एलिमिनेटेड द मिडलमैन. ओके, टुडे इंडिया इज द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ मिल्क. नीति आयोग इज द फ्यूचर ऑफ इंडिया. Government of India has replaced the Planning Commission with a new institution named Niti Aayog. This came into existence on 1st of January 2015 and it could be possible, वैसे है तो नहीं, लेकिन कई बार ही क्या होता है कि
पूछ सकते हैं करंट अफेयर्स की वजह से कि व्हाट इज द न्यू रेम या रिवाइज्ड नेम ऑफ प्लानिंग कमीशन, तो वो होगा नीति आयोग. एंड ऑल्सो इफ यू हैव वॉच द वीडियो टिल दिस टाइम, यू कैन शेयर योर व्यूज ऑन नीति आयोग इन द कॉमेंट्स डाउन बिलो. अब जल्दी से क्विकली लेट्स डिस्कस द एक्सपेक्टेड MCQs. ओके, हु इज द चेयरपर्सन ऑफ प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया? प्राइम मिनिस्टर. अगर आप लोगों को नहीं पता है, आई एम श्योर आप लोगों को पता होगा. हु वॉज द आर्किटेक्ट ऑफ सेकेंड फर्स्ट फाइव ईयर प्लान? विच इकोनॉमिस्ट प्रपोज्ड एन ऑल्टरनेटिव टू इंडस्ट्रियलाइज्ड प्लानिंग? हु इज द ऑथर ऑफ इकोनॉमी ऑफ परमानेंस? विच स्टेट वॉज मोस्ट बैडली हिट बाय फूड क्राइसिस? वॉट इज द मीनिंग ऑफ ग्रीन रेवल्यूशन? वॉट इज द फुल फॉर्म ऑफ HYB? What was the white revolution associated with? India adopted which form of planning model? And that is it for today's video. I hope that you guys liked this video, and soon I'll be coming back with another last video, that is India's foreign policy. And I hope you watch all of them and prepare well.